मैं मेरा चैनल देवेन ब्लॉग करके एक चैनल है मेरा, यूट्यूब में वीडियो डालती हूँ मैंने। हाँ, देवेन ब्लॉग, ठीक है ना। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। फाइनली अभी मैं न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन के पास हूँ। आप निकाल चुकी हो मैंने, क्योंकि आज काफ़ी इस ब्लॉग के जरिए आप लोग को बताना चाहती हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने जा रही। आप लोग वीडियो पे बने रहना। यहाँ का नज़ारा ऐसे देख सकते हैं, लोग बाइक लोग ऐसे देख सकते हैं आप लोग। आप निकाल रहे हो मैंने सीधा बाहर का तरफ, आप लोग वीडियो में बने रहे। एक फ्रेंड ने ये यहाँ पे बुलाया था, क्योंकि मैं पुराना दिल्ली में था। अभी पुराना दिल्ली से आया मैं सीधा इधर नया दिल्ली तक, और मैं उतर गया ट्रेन स्टेशन से। अभी ट्रेन स्टेशन से उतर गया, अभी सीधा बाहर का तरफ जा रहे हो। कुछ भी लेके नहीं आया, ऐसे में जा रहे हो। अभी आप लोग पता हो जाएगा। अभी देख सकता है पूरा भीड़ भाड़ लगा है, बैठा है अभी, क्योंकि ट्रेन किसी का ट्रेन आ नहीं रहा है ना, इसलिए वेट करना पड़ता है, ऐसे बैठना पड़ता है। सभी आ नहीं रहा किसी का ट्रेन, ऐसे क्या करो। भाई ने बोल रहा है कहाँ जाना है, क्या कर। अरे मेरे को तो जाना नहीं है भाई, जाके भी आ गया हूँ, मैं उतर गया हूँ स्टेशन से। यहाँ का नज़ारा खा, ट्रेन स्टेशन पे सो लगेज वगैरह इधर चेक होता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, स्टेशन में जाने के टाइम में यहाँ पे चेकिंग होता है, और बाहर का निकलने का रास्ता ये है। यहाँ सीधा चल के जा रही हो। अभी मैं आप बाहर निकाल के जा रहे हो, यहाँ से सीधा चलना है। यहाँ से सीधा जाएगा तो फिर बाहर निकल जाएगा रोड का तरफ, और गाड़ी चल रहा है ना, आप लोग को दिखाई दे रहा है ना, वही की तरफ जाना है मुझे। यहाँ से सीधा निकलना है आगे, मेन बाजार फायरगंज का तरफ से जाना है मुझे। काफ़ी लोग बोलते हैं आओ आओ, इधर स्टेशन का बाहर खड़ा रहता है ऑटो वाला, रिक्शा वाला, लेकिन वो लोग का पीछे नहीं पड़ना है भाई। आप जो पता है ना, जितना तो पता है उतना ही चलना है, क्योंकि इधर का क्योंकि किसी का ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए। ये दिल्ली है भाई, कुछ भी हो सकता है, किसी का ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए। यहाँ पे रोड है, रोड का सामने से अभी चल के जा रही हो, मैंने चल के जा रही हो। यहाँ पे भाई लोग खड़ा है। कुछ कितना है प्लेट का? हाँ 10 रुपये 10 एक प्लेट देना। टेस्टी है, मस्त। इसमें एप्पल है, तरबूज है, बनाना और पपीता है ना अंकल? क्या क्या है इसमें? एप्पल है, पपीता है, तरबूज और खरबूजा है। पहली बार खा रही है ऐसे आइटम, देख सकते हैं आप लोग। ऐसे आइटम पहली बार खा रही मैंने। हाय बोल लो, आप सब कैसे हो? ठीक हो? ठीक हो? रोड है पूरा, ऐसे भीड़ भाड़ लगा है यहाँ पे, ट्रैफिक जाम हो गया। और रोड का पास में देखने से ये दुकान है, जैसे मैं खा रही इधर। मस्त है यार, टेस्टी है बहुत। 10 रुपये का एक प्लेट, क्या बुरा है यार, खाओ। सिगरेट बीड़ी से खाने से आता है, सिगरेट वगैरह खाने से आता है, ये खाओ 10 रुपये का भाई। जो लोग सिगरेट बीड़ी गुटखा वगैरह खाता है ना, उससे खाने से आता है, ये खाओ। ये प्लेट 10 रुपये का है ये, क्योंकि प्रोटीन आइटम है, ठीक है ना। पपीता, तरबूज, सेब, इसमें विटामिन है, आप लोग को विटामिन मिलेगा, इसलिए खाओ, ऐसे खाओ। खाने से ऐसे खाओ, नशा वगैरह खाने से आता है, ये खा। भाई 20 साल हो गया यहीं पे। वैसे आप लोग कहाँ से? बिहार से? अच्छा है। हाँ, मैं मेरा चैनल देवेन ब्लॉग करके एक चैनल है मेरा, यूट्यूब में वीडियो डालती हूँ मैंने। जा रही हूँ, हाँ बाय बाय। ठीक, खा के निकल चुकी हूँ मैं, सीधा अब जा रही हूँ मैंने अभी, क्योंकि इधर कुछ खाने के लिए आया था, घर नहीं हो रहा है यार, पपीता वगैरह खाने के लिए आया था। 10 रुपया में मस्त, लेकिन टेस्टी हुआ मुझे खाने का। आप लोगों को सब कुछ देखा ही दिया है यहाँ के बारे में, न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन के बारे में, और बता ही दिया है ना। जितना हो सके बता दिया, जितना हो सके देखा दिया आप लोगों को। और मैंने फाइनली पहुँच गया। आप पैदल से चल रहे हो यार, क्यों खर्चा करेगा 10-20 रुपया खर्चा करके, है ना। तो ऑटो से क्यों जाऊँ, ऐसे सोचा यार। यहाँ का तो ऐसे सारी नज़र आए,
सेब खरीदना है तो यहाँ पे खरीद सकते हैं आप लोग। ज़्यादा महंगा है यहाँ पे, 100 से ज़्यादा लेता है। आज का वीडियो इतना ही था। आप लोग को कैसे लगा है कमेंट करना, लाइक करना। चैनल का अगर नया है तो सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे मज़ेदार वीडियो नेक्स्ट वीडियो में लेते रहूँगा, उसके लिए भाई को सपोर्ट करना और चैनल को नया है तो सब्सक्राइब कर लेना गाइस। इतना तो मेहनत करती हो भाई ने। नेक्स्ट वीडियो में मिलते, बाय बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।